एक कचड़ा में नहीं, इधर आ जाओ। मीठू, ए मीठू, मीठू, इधर देखो, इधर इधर देखो। मीठू, मीठू, कट रहे। कहाँ जाना है? नीचे जाना है? नीचे जाओगे, गिर जाओगे। हाँ, गिर जाओगे। नीचे जाने में गिर जाओगे ना बाबू। देखो नीचे गिर जाओगे। इधर देखो। ए सुना, मीठू, ए सुना, सबको हाय बोल दो। ए बाबू, गिर जाओगे नीचे। मीठू, बाबू, कुटरे कुटरे, सबको हाय बोलो। ओए नहीं, हाय बोलो। बोलो मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए ना मिठू। ए मिठू, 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 नहीं बोलना, नहीं बोलना दीदी से। दीदी से बातें नहीं करना, नहीं करना सुनना को। क्या हुआ? ए मिठू, मिठू, बोलो बोलो, दीदी से बोलो, हाय बोलो दीदी को, हाय बोलो। जाओ नीचे, देखो नीचे गिर जाओगे। जाओ, हमको क्या, जाओ नीचे, जाओ, जाओ नीचे। नहीं जाना? नाटक करते हो, नौटंकी बाज। देखते हैं कहाँ जाते हो। नीचे जाओ। मीठू, ए सोना, सोना, उधर कहाँ, उधर कहाँ? उधर नहीं जाते, उधर नहीं जाते, गिर जाओगे। गिर जाओगे। मिठू अच्छा बच्चा है ना? हाँ, दीदी का बच्चा है। हाँ, ऐसे आवाज नहीं निकल रहा था। मीठू, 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 ऐसे आवाज नहीं निकल रहा था। हाँ, गंदे बच्चे हो, गंदे बच्चे हो तुम गंदे बच्चे हो ना? ए मिठू, गंदे बच्चे हो ना? हाँ, गंदे बच्चे भी हो। गंदे बच्चे हो, गंदे बच्चे नहीं हो। दीदी को अच्छा बच्चा है सोना। सोना दीदी का अच्छा बच्चा है ना मिठू? ये तो अच्छे बच्चे हैं आप। और सबको बोलो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो को शेयर करिए। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके अनसब्सक्राइब क्यों करते हैं? हाँ, कह दो मेरा वीडियो आने में लेट हो जाता है तो आप लोग तुरंत गुस्सा हो जाते हैं ना मिठू?